अरे यार पापा, साइकिल नहीं स्टार्ट हो रही, जो मैं स्टार्ट कर देता हूँ। अबे साली, ये क्या किया तूने? चैनी तोड़ दी। अरे सॉरी पापा, भी जोड़ देता हूँ। अबे जल्दी जोड़, मुझे मुर्गी बेचने बाजार में जाना है। हाँ पापा, लो ठीक हो गई, जाओ। अबे नट टाइट करना तो भूल ही गया। अरे बचा लिया मैंने मुर्गी को। साले तेरी वजह से मैं परेशान हो गया, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं कल्लू। आप वीडियो को तब तक लाइक कर देना और पार्ट 2 के लिए कमेंट में पार्ट 2 जरूर लिखना।